ये पक्षी किसी को भी करोड़पति बना सकता है, लेकिन कैसे? चलिए जानते हैं। इस पक्षी का नाम टिटहरी है। कहा जाता है कि टिटहरी अपना घोंसला नहीं बनाती है और ना ही दूसरे पक्षियों की तरह पेड़ पर रहती है। टिटहरी अपने अंडे जमीन पर ही देती है और ये अपने अंडों को बाकी पक्षियों की तरह उन पर बैठकर नहीं फोड़ती है, बल्कि टिटहरी अपने अंडों को फोड़ने के लिए पारस पत्थर का इस्तेमाल करती है। कहा जाता है कि पारस पत्थर एक ऐसा पत्थर है जिसको लोहे से टच करने पर लोहा सोने का बन जाता है। आपको बता दें कि पारस पत्थर एक रहस्यमयी पत्थर है जो ढूंढने पर भी नहीं मिलता है, लेकिन टिटहरी के पास एक